अस्सलाम वालेकुम जी। आज आ गई है बटर चिकन की रेसिपी। आपने पहले चिकन क्यूब्स को, ये जो मसाला है बटर चिकन का, ये लगा के इसको रख देना है। उसके बाद आपने जो टमाटर है वो पील करके उसको 1 कप पानी डाल के बॉईल करना है। जब ये थोड़े से बॉईल हो जाएंगे फिर इसको प्यूरी कर लेनी है इसकी। उसके बाद आपने जो चिकन है उसको चूल्हे पे चढ़ा देना है, क्योंकि उसके अंदर हमने सब कुछ डाला हुआ है। पैकेट के साथ थोड़ा सा ऑयल भी डाला है हमने, और एक साइड पे प्यूरी बन रही है, एक साइड पे चिकन हो गया। जब ये दोनों चीज़ें हो जाएंगी ऑलमोस्ट, तो फिर आपने इनको मिक्स कर देना। उसके बाद आपने 10 से 15 मिनट इसको और पकाना है। उसके बाद आप इसके अंदर डालेंगे जी थोड़ा सा मक्खन और फिर क्रीम। क्रीम आपने बिल्कुल, आपको चूल्हा हल्का करके आपने डालनी है, और इसको रेडी होने से थोड़ी देर पहले आपने डालना है। उसके बाद आपने बस 5 मिनट इसको और पकाना है और ढक्कन दें, और ये देखें कितनी खूबसूरत बटर